अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, स्वागत है आपका नई वीडियो के साथ। तो गाइज़ आज हमारे पास आया है MI A1 चार्जिंग की प्रॉब्लम में। और गाइज़ इसके पत्ते भी जले हुए हैं और ये इसका कनेक्टर चेंज करना पड़ेगा हमें। और देखते रहिए हमारी वीडियो। और दूसरा कनेक्टर भी चेंज करना पड़ेगा, इसे ये भी जला हुआ है। बने रहिए हमारी वीडियो में। तो गाइज़ अब हम इसमें पावर सप्लाई लगाकर चेक करेंगे मोबाइल ऑन है या डेड है। तो गाइज़ ये फ़ोन ऑन है और रेटिंग इसमें ठीक से आ रही है। अब हम इसके क्लिप चेंज करेंगे। तो गाइज़ अब हम पहले चार्जिंग कनेक्टर निकालते हैं और हीट रखेंगे 320 या 350 की रीडिंग रखेंगे। तो गाइज़ कनेक्टर निकालने के बाद इसे अच्छे से साफ़ कर लें और अच्छे से आयरन की मदद से इसे क्लीन कर लें, ताकि कि हमारा नया कनेक्टर लगाने में थोड़ी आसानी हो। कनेक्टर हमारा अच्छे से लग गया है और हम इसे अच्छे से क्लीन कर लेंगे। तो गाइज़ अब हम डिस्प्ले का कनेक्टर निकाल लाए हैं और गाइज़ इसका भी सेम प्रोसेसर ऐसा ही रहने वाला है।
तो गाइज़ हमारे दोनों कनेक्टर लग चुके हैं और अब हम इसमें नया फ़ोल्डर लगा करके चेक करेंगे हमारा फ़ोल्डर अच्छे से काम कर रहा है इसमें या नहीं। तो गाइज़ हमारा दोनों कनेक्टरों का काम कंप्लीट हो चुका है और हमारी डिस्प्ले भी अच्छे से काम कर रही है। और हमारी वीडियो को दबा के लाइक और दबा के शेयर और दबा के सब्सक्राइब करें।